रात का आतंक, क्या ये तोता है या मौत? क्या आपने कभी सोचा है कि एक तोता जानलेवा हो सकता है? एक शांत गांव में एक भयानक रात में एक आदमी की मौत ने सबको हिला दिया। क्या ये सिर्फ एक हादसा था या इसके पीछे कोई गहरा रहस्य छुपा है? गांव वाले सदमे में हैं। रात के अंधेरे में एक विशाल तोते ने हमला किया और एक निर्दोष व्यक्ति अपनी जान गंवा बैठा। क्या ये तोता पागल हो गया था या किसी ने उसे ऐसा करने के लिए उकसाया? पुलिस जांच कर रही है, लेकिन कोई ठोस सबूत नहीं मिला है। कुछ लोगों का मानना है कि ये एक श्राप है, जबकि कुछ इसे एक असामान्य घटना मानते हैं। सच्चाई क्या है, ये कोई नहीं जानता। क्या आप इस रहस्य को सुलझाने में हमारी मदद करेंगे? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में अपनी राय बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप इस कहानी के अगले भाग से अपडेट रहें।